मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाते हैं चलो जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करो और अपना प्यारा नाम कमेंट में बताओ। सबसे पहले मूवीज में जो पटाखों की आवाज आती है उसे कार को बलून के ऊपर चलाकर करते हैं। नेक्स्ट, फिल्मों में जो घोड़े दौड़ने की आवाज आती है उसे इस तरह बनाई जाती है। नेक्स्ट, मूवीज में जो लेजर की आवाज होती है उसे ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट, और जब एयरक्राफ्ट के उड़ने की आवाज निकालनी होती है तो उसे कुछ इस तरह टायर की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट, मूवीज में जब बर्ड्स के उड़ने की आवाज निकालनी होती है तो उसे कुछ इस तरह कपड़े की मदद से निकाला जाता है।